बिना किसी हथियार के अपने हाथों से उसने उस राक्षस को मार गिराया। तो आपको लगता है हम या फिर पूरी दुनिया इस बात पर यकीन करेगी? मैंने जो देखा वो बता दिया, मानना न मानना आपकी मर्जी। मिस्टर सैमन, आप भाग रहे हैं। किसी को मेरी बातों पर यकीन कैसे होगा, खुद मुझे ही नहीं हो रहा, जबकि मैंने अपनी आंखों से देखा था।